भारत में हर साल औसतन 15 करोड़ कफ सिरप की बॉटल्स बेची जाती हैं, जबकि 10 साल से कम उम्र के हर 5 में से 4 बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें खांसी होने पर उनके माता पिता आंखें बंद करके ये कफ सिरप पिला देते हैं। और बहुत से मामलों में तो डॉक्टरों से भी सलाह नहीं ली जाती। आपके घर में भी ऐसा कई बार होता होगा, छोटे बच्चे को खांसी आई और आप बाजार से एक कफ सिरप लाकर उसको पिला देते हैं। 2016 में एक स्टडी में पता चला कि हमारे देश में 1 से 9 वर्ष के बच्चे खांसी होने पर सबसे ज्यादा कफ सिरप पीते हैं, जबकि इस उम्र में उनके लिए यह कफ सिरप जहर के बराबर होता है। WHO के मुताबिक 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप बिल्कुल नहीं पिलाना चाहिए, जबकि कुछ मेडिकल स्टडीज में यह भी सलाह दी गई कि 8 साल से